Good morning, all of you. Have a nice day. Today, I am going to teach you all about degree. This is an important part of English grammar. If you know adjective or degree, you can make sentences easily. That's why for junior or senior students, everyone must know adjective, we can say degree. That's why let's now learn about degree. This is degree. There are three kinds of degree. I would like to write here. In degree, we have to learn about adjective and how to use adjective for positive degree, comparative degree and superlative degree. It means to say that in degree, we will learn positive degree, comparative degree and superlative degree. That's why there are three kinds of degree and they are for this is a pictorial image, you can remember for longer time. That is 3D, short form. This is 3D, this is CD and this is SD. The junior student also can remember for a longer time. If you see the picture, you can remember because this affects for a longer time. 3D, CD and SD. Now, I would like to write in detail. 3D stands for positive degree. This is positive degree. CD stands for comparative degree. And at last, we are talking about SD. Stands for superlative degree. Very good. Now once again, PD, CD and SD. PD and positive degree in Hindi we can remember Samanya Avastha. General, simple way. Positive, Samanya Avastha. Comparative degree, Tulnatmak. When we are ready to compare from one to another. जब हम किसी चीज की एक दूसरे से तुलना करेंगे तो हमारे लिए कंपैरेटिव डिग्री होगा. लास्ट में एसडी सुपरलेटिव सर्वोत्तम उत्तम अवस्था सर्वश्रेष्ठ सबसे बेहतरीन मोस्ट ब्यूटीफुल मोस्ट हैंडसम डेलेस्ट सीरियस एटसेट्रा कम्स अंडर सुपरलेटिव डिग्री. तो इसमें हम सभी अध्ययन करेंगे डिग्री में कि हमारे बीच में तीन प्रकार के अवस्था होंगे. जब हम किसी चीज में तुलनात्मक अध्ययन करेंगे हमारे पास तीन कंडीशन होंगे. पहला पॉजिटिव डिग्री कंपैरेटिव डिग्री एंड सुपरलेटिव डिग्री. समय अवस्था के लिए हम सभी पॉजिटिव डिग्री का इस्तेमाल करेंगे. जब तुलनात्मक अवस्था दो के बीच में अंतर करना हो डिफरेंस करना है तो हम कंपैरेटिव डिग्री इस्तेमाल करेंगे. और जब दोनों में से बेहतरीन हो जब दोनों में से सबसे अच्छा हो सबों में से तो हम सुपरलेटिव डिग्री में जाएंगे. एक वन एग्जाम्पल देना चाहेंगे एक वन वन एग्जाम्पल ताकि आप इसको अंडरस्टैंड को इजी बना सके. दिस इज अ लॉन्ग ट्री वी कैन से दिस इज अ लॉन्ग ट्री. वंस अगेन आई एम गोइंग टू राइट दिस इज अ लॉन्गर ट्री एंड लास्ट वन सपोज there are three conditions long this is longer this is the longest. So there are three conditions we have. जब हम किसी तुलना नहीं करेंगे तो अपने आप में एक लॉन्ग ट्री है. जैसे ही अगला आ जाएगा इस पेड़ से ये लंबा यानी दिस इज अ लॉन्गर ट्री. जब दोनों से तुलना करेंगे तीसरे से तो दोनों से बड़ा है इट मीन्स दिस इज अ लॉन्गेस्ट ट्री. तो तीन अवस्था हमारे पास हमेशा आएगा लॉन्ग लॉन्गर लॉन्गेस्ट पीडी सीडी एसडी पॉजिटिव डिग्री कंपैरेटिव डिग्री एंड सुपरलेटिव डिग्री. नाउ वी विल गो फर्दर टू नो मोर एंड मोर अबाउट द फॉर्म्स ऑफ एडजेक्टिव. प्लीज वेट एंड वॉच फॉर द नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू. ओके वंस अगेन वेलकम टू ग्लोसर इंग्लिश एकेडमी. नाउ I would like to highlight
forms of adjective. That's why you can understand positive degree, comparative degree and superlative. That's why we have to learn adjective and its form. This is adjective. We all are talking about adjective. Hindi mein ise hum log visheshan kehte hain. Ek definition I would like to highlight, one definition. Everyone must know. The word which qualifies a noun or pronoun, such word is called an adjective. Every student must know one definition at least, so that you can understand adjective means degree. तो हम सभी देख रहे हैं कि degree जो है हमारा, उसमें हम सभी adjective को पढ़ने वाले हैं. उसके अंदर सब adjective को ही पढ़ा जाता है. देख लेते हैं एक नजर में. The word which qualifies a noun or pronoun, such word is called an adjective. हिंदी में समझेंगे, वह शब्द जो संज्ञा, देखेंगे यहाँ पे, वह शब्द जो संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता, गुण, धर्म इत्यादि बतलाता है, उस शब्द को विशेषण कहते हैं. यानी जो शब्द विशेषता बतलाता है, जो आपकी क्वालिटी को हाईलाइट करता है, बैड और रॉन्ग जो भी हो, वो शब्द आपके लिए एडजेक्टिव यानी विशेषण है. एग्जाम्पल के तौर पर लेंगे, इंडिया इज अ ग्रेट कंट्री. इन दिस सेंटेंस, इंडिया इज अ ग्रेट कंट्री. भारत एक महान देश है. एनीवन कैन से व्हाट इज अंडरलाइन, यू कैन अंडरलाइन वेयर इज एडजेक्टिव. एनीवन? यस सर. यस. वेयर? ग्रेट. ग्रेट, वेरी गुड. इंडिया इज अ ग्रेट कंट्री. तो यहाँ हिंदी में हम लोग समझ लेते हैं, भारत एक महान देश है. सिर्फ इसको हम लोग ढकते हैं, यदि ओवरलैप करें तो भारत एक देश है, सिंपल. लेकिन जब उसमें हमने एडजेक्टिव को डाल दिया है, दिस इज एडजेक्टिव, तो भारत एक महान देश है. तो ये देश की विशेषता बतला रहा है. हाउ इज द कंट्री इज ग्रेट. इट मीन्स इंडिया इज अ ग्रेट कंट्री. हियर ग्रेट इज नथिंग बट एन एडजेक्टिव. यानी वह शब्द जो उस वाक्य में संज्ञा की विशेषता बदला रहा है. वन मोर एग्जाम्पल, ही इज अ हैंडसम बॉय. इन दिस सेंटेंस वी हैव टू फाइंड आउट वेयर इज एडजेक्टिव. हैंडसम, वेरी गुड. You all are very intelligent students. Okay? This is an adjective. यहाँ पे हम लोग देखेंगे, वह एक सुंदर लड़का है. इसमें यदि ओवरलैप इसको ढक दें, तो वह एक लड़का है, जस्ट सामान्य हो गया. लेकिन जब उसमें हैंडसम शब्द आ जाए, तो वह लड़का एक खूबसूरत लड़का है, वह एक सुंदर लड़का है. तो लड़की की विशेषता कौन बता रहा है? एडजेक्टिव. इसलिए हैंडसम यहाँ पे क्या है? एडजेक्टिव. इन दिस वे यू कैन राइट मोर एंड मोर एग्जाम्पल यूजिंग एडजेक्टिव. जस्ट लाइक ही इज अ बैड बॉय, ही इज अ गुड गर्ल, इंडिया इज ए गुड कंट्री, आई एम अ हैंडसम बॉय, शी इज अ ब्यूटीफुल गर्ल, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. यू कैन ड्राइव मेनी एग्जाम्पल्स यूजिंग एडजेक्टिव. यू कैन से वन एग्जाम्पल मोर, ही इज टू हॉट. हियर हॉट इज एन एडजेक्टिव. ओके, लेटर वी विल डिस्कस शॉर्टली अबाउट फॉर्म्स ऑफ एडजेक्टिव. प्लीज वेट एंड वॉच फॉर द नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू. नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्रेस अबाउट फॉर्म्स ऑफ एडजेक्टिव. दिस इज एन इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ इंग्लिश ग्रामर एंड एवरी स्टूडेंट मस्ट नो द फॉर्म्स ऑफ एडजेक्टिव. ऑलरेडी वी नो दैट दिस इज पीडी, दिस इज सीडी एंड दिस इज एसडी. पीडी मीन्स पॉजिटिव डिग्री, comparative degree and superlative degree. That's why we should all know
first one little. If you know this, you can transform easily. Now this comes under transformation chapter. Little, here less, here less. This is some preposition. If you know, then only you can give answer. Otherwise, you are not going to give answer. Second one, already you know. Bad, worst. We should silent R. R को थोड़ा silent करेंगे. Bad, worst. Next, very good. Good, better, and best. Next, tallest. One more, I have place. This one, shortest. In this way, you can remember. And you can use positive degrees, comparative degree and superlative degree when you want to use or whenever you need. That's why please remember at least 50 in this chart. Remember 50, and in the next class I will go for double syllable. Just like beautiful, more beautiful, most beautiful. You have to add just much. Much more, so उसको जोड़ के हम लोग देखेंगे किस प्रकार से ब्यूटीफुल, मोर ब्यूटीफुल, मोस्ट ब्यूटीफुल बनाया जाता है. थैंक यू, धन्यवाद.